दोस्तों क्या आपके भी मोबाइल पर इस तरीके से मैसेज आ रहा है, आपके मोबाइल में आवाज़ आ रही है और आपका मोबाइल वाइब्रेट कर रहा है और आपको यहाँ पे कुछ जैसे रोबोटिक्स की आवाज़ आ रही है, रोबोट की तरह जैसे कि आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों आपको घबराना नहीं है दोस्तों, आपको बहुत से लोग कह रहे हैं कि आपका मोबाइल में हैंग हो रहा है या प्रॉब्लम आ रही है, आपका जो है मोबाइल आपका ब्लास्ट हो जाएगा, ऐसा कुछ है नहीं दोस्तों। ये भारत सरकार की तरफ से, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे पूरा फुल्ली लिखा हुआ है, यह भारत सरकार के दूरसंचार विभाग द्वारा सेल ब्रॉड कास्टिंग सिस्टम के माध्यम से भेजा गया एक नमूना परीक्षण संदेश है, यानी कि ये टेस्टिंग किया जा रहा है। दोस्तों ये इसलिए हो रहा है ताकि जैसे कि कभी अगर जो इमरजेंसी आ जाती है, अलर्ट आती है, जैसे कि कोई आपदा आ गया, जैसे भूकंप आ गया या सुनामी आ गई या बाढ़ आ गया या कुछ भी अगर आता है, तो आपके क्षेत्र में अगर कोई ऐसा प्रॉब्लम आएगा तो आपको पहले से अलर्ट मिल सके ताकि आप अपना बचाव कर सकें। तो दोस्तों आपको अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करिएगा।